अस्सलाम वालेकुम। आपको खुश आमदीद कहते हैं इस चैनल पे। आज मैं आपको दिखाऊंगा जी रेलवे स्टेशन, और आपको 10 रेलवे स्टेशन आज मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये हमारा आज सफ़र है जी कोट लखपत लाहौर से मियां चन्नू तक का। तो आज मैं आपको मियां चन्नू से को लाहौर से कोट लखपत से आपको मियां चन्नू का सफ़र दिखाऊंगा और सैर करेंगे हम। इसी सफ़र के दौरान मैं आपको साथ साथ जो स्टेशन है वो दिखाऊंगा। इसमें आएगा रायवंड और कोट राधा किशन, मanga मंडी, उकाड़ा, साहिवाल, यूसुफाबाद, चिचawatani और मियां चन्नू। तो ये है जी कोट लखपत का स्टेशन। ये सारा यहाँ पे बैठने के लिए जगह भी है, ऑफिस भी है सारा, ठीक है, ऑफिस बने हुए हैं। तो यहाँ पे सिटिंग भी है, ठीक है। ये कोट लखपत का स्टेशन है। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, तो आने वाली वीडियो ताकि सबसे पहले आपको पहुंचे। ये कोट लखपत का स्टेशन है। और अब आज हम जाएंगे मियां चन्नू। कोट लखपत लाहौर से जाएंगे मियां चन्नू। ये रेलवे स्टेशन है कोट लखपत का, ठीक है। ये नमाज के लिए जगह बनी हुई है, ये बाहर जाने के लिए रास्ता है, ठीक है। ये ऑफिस है, ठीक है। ये टिकट वाला ऑफिस है। यहाँ से टिकट घर, यहाँ से टिकट मिलती है। वो सामने रेट्स लिखे हुए हैं, आपने कहाँ जाना है, किस जगह, ये टिकट, टाइम टेबल, ये वो सारा कुछ लिखा हुआ है। ये रेलवे स्टेशन है जी जहाँ से लोग जाते हैं। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा जी लाहौर से मियां चन्नू का सफ़र। इसमें साथ में जो भी आएंगे स्टेशन वो मैं आपको दिखाऊंगा। ये कोट लखपत स्टेशन है, ठीक है। तो ये आगे मैं आपको दिखाऊंगा, गाड़ी दिखाऊंगा जिस गाड़ी पे हमने जाना है, वो रेलवे ट्रेन पे, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये ट्रेन है, ठीक है। तो मैं आपको ट्रेन उसमें दिखाऊंगा, अब चलती हुई ट्रेन भी वो भी दिखाऊंगा आपको। ये ट्रेन है, यहाँ पे नीचे इंजन है, वो टंकी भरी पड़ी है इसकी ऑयल की, तो वो भी दिखाता हूँ आपको अब। तो ये ट्रेन है जी, ये हमारी जो ट्रेन है जा रही है, इस पर हम चढ़ेंगे ट्रेन पे। कोट लखपत से जाएंगे मियां चन्नू। ये ट्रेन हमारी जा रही है जी। तो आज हम आपको दिखाएंगे जी लाहौर कोट लखपत रेलवे स्टेशन से मियां चन्नू रेलवे स्टेशन तक हमारा आज का सफ़र है। तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हमारा व्लॉग मियां चन्नू तक जाएगा। आप ये वीडियोस देखें। ये कोट लखपत का एरिया है, आगे कोट लखपत जेल है, ये वाली जेल है कोट लखपत। आगे फाटक आएगा कोट लखपत का, आगे रायवंड, उसके बाद कोट राधा किशन, कोट राधा किशन के बाद मanga मंडी उकाड़ा, उकाड़ा के बाद यूसुफाबाद के बाद साहिवाल के बाद चिचawatani के बाद आएगा मियां चन्नू। अब हम ये आगे मिलते हैं आपको वीडियो में।